हेलो एवरीवन। तो बहुत सी वीडियो में आपने देखा होगा अनबॉक्सिंग ऑफ कीबोर्ड, अनबॉक्सिंग ऑफ माउस, और आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ पूरा कीबोर्ड ओपन करके इस कीबोर्ड के अंदर है क्या। यहाँ पर आप देख सकते हो स्क्रूज को लूज करना स्टार्ट कर दिया है। ठीक है, एक भाई यहाँ से लूज कर रहे हैं और एक भाई यहाँ से, ये दोनों भाई लूज कर रहे हैं। ये सारे के सारे स्क्रूज लूज करेंगे, फिर आपको दिखाएंगे कि इसके अंदर क्या है ऐसा जिसके थ्रू आप टाइप करते हो और इजीली टाइप हो जाता है। जैसा कि अब आप देख सकते हो, अब ज़्यादा स्क्रूज नहीं रह गए हैं ओपन करने के लिए। ठीक है, अब हमारा जो कीबोर्ड है वो फाइनली ओपन होने ही वाला है। ये देखिए, मात्र अब 2 से 4 स्क्रूज और रह गए हैं जो ओपन करने हैं। और आप ये देखिए यहाँ पर कितने सारे हैं इसके अंदर। तो फाइनली सारे स्क्रूज निकलने वाले हैं। अब 1-2 और रह गए हैं, फिर मैं आपको बस दिखाने वाला हूँ इसके अंदर क्या है ऐसा जिसके थ्रू ये पूरा टाइप हो पाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं सारे के सारे स्क्रूज हमने ओपन कर दिए हैं। अब टाइम आ गया है इसको ओपन करने का। ठीक है, ओपन करते हैं। ये देखिए, तो इसके अंदर क्या है, ये है चिप इसके अंदर। देखिए, इसको ओपन करते हैं। तो जब भी आप कुछ भी बटन प्रेस करते हो तो वो बटन यहाँ से प्रेस होके यहाँ पर रिसीव होता है। ठीक है, और यहाँ पर आप देखिए एक छोटी सी चिप लगा रखी है, मैं आपको दिखाता हूँ। इसको हम लोग ओपन करेंगे। इसको ओपन करने के बाद आप इसको अब इजली निकाल सकते हो। ये देखिए, बेसिकली ये है कीबोर्ड के अंदर का पार्ट, और अब बच गया ये। ठीक है, और सिंपली ये छोटी सी चिप लगी हुई है जिसके थ्रू सारा का सारा डेटा ट्रांसफ़र हो पाता है। ठीक है, और इसमें आप देखो, इसमें अब यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा आपके पास। तो पूरा जो कीबोर्ड है वो इस मेन चीज़ पे टिका हुआ है, और जो डेटा ट्रांसफ़र हो पा रहा है वो इस चिप के थ्रू हो पा रहा है। कीबोर्ड के सारे बटन निकालने का, सारे के सारे बटन निकाल दो और फेंकने नहीं है, सारे एक जगह पर रखने हैं। ठीक है, और आप इसको इजीली निकाल सकते हो अपनी ऐसी उंगलियों से ही। ठीक है, ये देखो ऐसे। आपको हो सकता है थोड़ी मेहनत भी करनी पड़े, ऐसे आप निकाल सकते हो। फाइनली अभी मैं आपको स्ट्रक्चर दिखाता हूँ कीबोर्ड का, ये कि कैसा दिखता है। ये देखिए आप, ये सारे के सारे कीज़ मैंने इनको निकालने के लिए बोला है। ये देखिए, आप ऐसे हाथ से निकाल लो इजीली। ये देखो, नाखून की ज़रूरत नहीं है इसमें, सिंपली आप ऐसे निकाल सकते हो। स्ट्रक्चर बना हुआ है इसमें। ठीक है, अब ये वाला निकालने के लिए आपको यूज़ करना पड़ेगा। वहाँ से ठीक है, अब एक निकाल लिया, अब बाकी आप इजली यहाँ से निकाल सकते हो, लेकिन ये निकल नहीं रहा। निकालिए सारे की के सारे कीज निकाल दो इसमें से। हमको मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है। तो आपने कीबोर्ड की इस तरह से अनबॉक्सिंग तो कभी नहीं देखी होगी। ठीक है, तो आज हम सारे के सारे इसके कीज़ निकाल देंगे, फिर मैं आपको दिखाऊंगा बेसिकली पूरा का पूरा कीबोर्ड के अंदर होता क्या है। ये दिखाओ, ये नई चीज़ मिली है, ये भी काम आएगी। इसको हेल्प करता हूँ।
फाइनली कीबोर्ड में से सारे के सारे कीज़ निकल चुके हैं। अब आप देख सकते हैं कीबोर्ड का लुक किस तरह का है, कीबोर्ड हमें किस तरह का दिख रहा है। ये हमारा फाइनली ऊपर का स्ट्रक्चर, और इसके अंदर ये चिप निकली हुई है जो किसके अंदर थी, कीबोर्ड के अंदर थी। ये सारी के सारी कीज़ जो हमने निकाल दिए, ये देख सकते हैं, ये देखिए। और ये इसका पीछे का कवर, और ये इसके अंदर एक छोटी सी चिप थी जो कि यहाँ पर USB वायर वाली चिप है। ठीक है, आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मैंने आपको दिखाने की कोशिश करी कि कीबोर्ड के अंदर होता क्या है। थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ऐसी अनबॉक्सिंग अगर आप और देखना चाहते हैं माउस की, कीबोर्ड की, CPU की, किसी भी कंपोनेंट की जो कंप्यूटर से रिलेटेड है, तो आप ज़रूर कमेंट करके बताएं। थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक लीजिए, 5000 लौटे दिख जाना चाहिए।